بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طوعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير المعين. گفتگو جو ہے وہ غضب کے بارے سے ہماری چل رہی تھی, اور یہ بیان کیا گیا تھا کہ یہ غضب اور غصہ ایک ایسی کیفیت ہے کہ اگر وہ حد وسط پہ ہوں تو قابل مذمت نہیں ہے, مگر اگر افراط اور تفریط زیادہ ہو جائے یا کم ہو جائے تو یہ جو ہے نقصان دہ ہے. غضب ایک ایسی کیفیت ہے کہ جو انسان کے قلب کے اندر رونما ہوتی ہے, اور اس کے بعد اس کے آثار اس کے جسم پہ ظاہر ہوتے ہیں, اور جسم پہ ظاہر ہونے کے بعد اگر ایک ایسا شخص ہے کہ جو ہر کام شریعت کے دائرے کے اندر رہ کے کرتا ہے, تو پھر یہ دیکھتا ہے کہ شریعت مجھے اظہار کی اجازت کہاں تک دیتی ہے, وہاں تک وہ غصے کا اظہار کرتا ہے اور اس سے تجاوز نہیں کرتا ہے. مگر اگر وہ اپنی زندگی شریعت کے دائرے میں نہیں گزارتا ہے تو پھر وہ اس سے آگے بڑھ کے غصے کا اظہار کرنے لگتا ہے. جب انسان آگے بڑھ کے شریعت کے دائرے سے ہٹ کے غصے کا اظہار کرنے لگتا ہے, تب اسے جس شخص کے اوپر غصہ آیا ہوتا ہے, اگر وہ دیکھتا ہے کہ اس شخص کے اوپر وہ قابو پا سکتا ہے, غلبہ حاصل کر سکتا ہے, تو جیسے پیچھے درس میں بیان کیا گیا تھا کہ اس کا فشار خون جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے, اور اس کی علامت یہ ہے کہ اس کا چہرہ جو ہے وہ سرخ ہو جائے گا, اور اقدام کے طور پہ وہ سامنے والے کو مارنے لگے گا یا منہ سے فحش کلام کرنے لگے گا. یہ اس صورت میں ہے کہ جب غصے کا اظہار کرنے کے لیے آگے بڑھا ہے, اور آگے بڑھ کے جس کے اوپر غصہ کر رہا ہے وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ اس کے اوپر غالب آ سکتا ہے. اگر وہ دیکھتا ہے کہ سامنے والا ایسا ہے کہ اس کے اوپر یہ غلبہ حاصل نہیں کر سکتا, اب غصہ آ بھی رہا ہے, وہ غصے کا اظہار بھی کرنا چاہ رہے ہیں, مگر اپنے آپ کو نہیں پاتا ہے کہ وہ سامنے والے پہ اپنے آپ کو غالب کر سکے گا, تو ایسی صورت میں اس کا فشار خون جو ہے وہ تیز ہونے کے بعد پھر سو ہو جاتا ہے, اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا چہرہ زرد ہو جاتا ہے, اور اس کیفیت کے اندر وہ اپنے آپ کو مارنے رکھتا ہے, اپنے آپ کو مارتا ہے یا اپنے آپ کو برا بھرا کہتا ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ وہ سامنے والے کا کچھ بگاڑ نہیں سکے گا. اور تیسری کیفیت کہ جب وہ فیصلہ نہیں کر پاتا ہے کہ سامنے والے پہ وہ غالب آ سکے گا یا نہیں آ سکے گا, تو اس کا فشار خون جو ہے وہ اپ ڈاؤن رہتا ہے, کبھی بڑھ جاتا ہے پھر سو ہوتا ہے پھر بڑھ جاتا ہے, اور اس کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ کبھی وہ چیزوں کو اٹھا اٹھا کے پھینک رہا ہوتا ہے, یا کبھی غصہ دکھا رہا ہوتا ہے غیر جاندار چیزوں کے اوپر, اور کبھی اپنے آپ پہ دکھا رہا ہوتا ہے کہ دیوار کو مار رہا ہے, مثلا برتن اٹھا کے پھینک رہا ہے, کہ فیصلہ نہیں کر پا رہا کہ سامنے والے کو ماروں گا تو کیا نتیجہ نکلے گا, فیصلہ نہیں ہو پا رہا ہے اس سے, ہو سکتا ہے غالب آ جائے, ہو سکتا ہے وہ غالب آ جائے مجھ پہ, تو وہ ان چیزوں کے اوپر غصہ نکالتا ہے.
ये तीन कैफियतों का शिकार वो आदमी होता है कि जो इजहार गज़ब के मौके पे शरीयत की हुदूद से तजावुज़ करता है, मगर अगर शरीयत की हुदूद के अंदर रहता है तो फिर ये सारे मसाइल उसे दरपेश नहीं होते हैं। अच्छा, जिन लोगों को गुस्सा आता है उनकी भी चार किस्में हैं। बाज़ लोगों को बहुत देर से गुस्सा आता है और फिर जाता भी बहुत देर से है। बाज़ लोगों को एकदम से गुस्सा आता है और चला भी एकदम से जाता है। बाज़ लोगों को गुस्सा आता देर से है और जाता जल्दी है, और बाज़ लोगों को आता जल्दी जाता देर से है। तो ये चार तरह के लोग पाए जाते हैं गुस्से के एतबार से। अगर हम निगाहें उठा के माशरे में अपने इर्द गिर्द अफराद के ऊपर नज़र करें तो इन चारों किस्मों में से हर किस्म के लोग जो है हमें मिल जाएंगे। अब इन चारों में से ज़्यादा बुरा कौन है वो तो अपने मुकाम पे जब गुफ्तगू आएगी तो इसका बयान आएगा। फिर वक्त तो आसान अल्फाज में ये कि हर वो चीज़ इन चारों कैफियतों में से ममदू होगी कि जिसकी शरीयत ने इजाज़त दी है। तो बाज़ मकाम पे हो सकता है कि गुस्सा दिखा के फौरन ख़त्म कर देना होता है, बाज़ औक़ात जो है वो गुस्सा लाने के बाद फौरन ख़त्म नहीं करना होता है, कुछ ऐसा चलाना होता है ताकि वो हदफ हासिल हो कि जिसके खातिर गुस्सा किया जा रहा है। मगर ये चारों की कैटेगरी के एतबार से अपने मुकाम पर गुफ्तगू आएगी। आज का जो बयान है वो मुसन्निफ़ गुस्से की मजम्मत के हवाले से जो अहादीस वारिद हुई है उसको बयान कर रहे हैं, और गुस्से से मुराद ज़ाहिर सी बात है वो कैफियत के जो इफराद की मंजिल पर पहुँच गई हो, इसे हद वसत पे हो, जहाँ पे इंसान इजहार करने में शरीयत के दायरे से तजावुज़ नहीं करता है, वो तो मज़मूम नहीं है, ख़राब नहीं है। वो कैफियत के जो मज़मूम हैं उसके हवाले से जो रिवायत हैं उसको मुसन्निफ़ बयान कर रहे हैं। तो देखिए सफ़ा नंबर 192, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फसन अलगज़ब अलगज़ब मिन अलमुहलिकात अलअज़ीमा, के हलाक कर देने वाली बड़ी चीज़ों में से एक ये गुस्सा है। वह रुब्बमा अद्दा इला शकावत अलअबदिया, और बसा औक़ात ये गुस्सा इंसान को हमेशा की बदबख्ती में मुब्तला कर देता है, कि इंसान हमेशा हमेशा के लिए बुरा बन जाता है। और वो काम क्या करवा देता है गुस्सा, कि मैंने कत्ल वर कत्ए, के बाद वह इंसान गुस्से के आलम में कत्ल कर देता है, और बाद अवकात गुस्से के आलम में कत्ल ताल्लुक भी कर देता है। अगर कत्ल कर देता है तो हमेशा के लिए जहन्नम का मुस्तक बन जाता है। सिरे रहमी छोड़ देता है, कत्ल ताल्लुक करता है, तो ये भी गुनाह कबीरा का मुतकी बन जाता है वो। वलज़ाकीदा, और इसी वजह से कहा जाता है कि इन नहु जुनून दफ़ीयोन, के गुस्सा जो है वो वक्ती पागलपन है। जिस वक्त इंसान गुस्से की हालत में होता है तब वो पागल जैसा ही होता है। इसे पागल किसे कहते हैं, कि जिसके अक्ल ज़ाहिर हो जाए, तो गुस्से वाले आदमी की भी अक्ल जो है काबू में नहीं होती है, इसलिए जिसकी अक्ल काबू में हो वो गलत काम नहीं करता है। क़ार आमिर मोमिन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मौला कायनात अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अलहिद्दत व ज़र्बुन मिन जुनून, के गुस्सा जो है वो पागलपन की किस्म है। पागलपन के मुख्तलिफ अक़साम है, उसमें एक किस्म जो है गुस्सा भी है। क्यों कहते रहे अन्ना साहेबहा यंदेबो, इसे कि जो भी गुस्सा करता है जब होश में आता है तो नादिम होता है। इसका मतलब होश में आने के बाद उसे पता चल जाता है कि जो गुस्से के हालत में किया था वो सब गलत था। फ़ाइन लम यंदिम, अगर उसे नदामत नहीं होती है तो इसका मतलब ये कि फ़जुनून हूँ मुस्तहकमून, इसका मतलब कि अब इसका पागलपन पक्का हो गया है। अगर गुस्सा आने के बाद जब गुस्सा ठंडा हो इंसान पशेमान होता है, इसका मतलब कि वक्ती तौर पर पागल हुआ था, अब जो है वो ठीक हो गया है। मगर गुस्सा आने के बाद जब ख़त्म हो जाए उसके बाद नादिम भी ना हो, इसका मतलब अब इसका पागलपन जो है वो पक्का हो चुका है। व रुब्बमा इदा इख्तनाक हरारत व यूरिसुल मौता फजतन, और बसा होकर यह गुस्सा जो है इंसान के लिए जानलेवा भी साबित होता है, कि गुस्से की हालत में फिशार खून इतना बढ़ जाता है
कि जगह फट जाती है बसा औकात, और बसा औकात जो है वो अचानक से मौत वाक़ होती है। वक़ार बाज़ुल हुक्मा, बाज़े हुक्मा का ये कहना है, हुक्मा का लफ्ज़ जो है वैसे तो मुतलक़े दानिशवरों के इस्तेमाल होता है, वो यहाँ ज़ाहिर मुराद जो है वो फ़लसफ़ी हैं। उनका क्या कहना है, उनका कहना है कि अगर एक कश्ती जो समंदर में हो और तूफ़ान की नज़र हो चुकी हो और लगता है कि डूब जाएगी, तो इसके बारे में कितनी कम उम्मीद होती है कि ये बच जाएगी, कितने उससे भी ज़्यादा कम उम्मीद होती है उस आदमी के बारे में कि जो गुस्से की हालत में हो और गलत काम ना कर बैठे। कश्ती के लिए फिर भी ज़्यादा उम्मीद होती है शायद फिर भी बच जाए इस तूफ़ान से, गुस्से वाले आदमी के तकरीबन नामुमकिन होता है कि वो हराम काम से बच जाए। क्या सफ़ी न तो लती वक़ात फिर रोजो जिरगा मेरा, कि ऐसी कश्ती के जो उछलते मौजों के दरमियान फंसी हुई हैं, वस्तरबत बिरियाह आसिफा और तूफ़ानी हवाएं से इधर उधर घुमा रही है उस कश्ती को, वह गशियत हर अमवाज हायदा और ऊंची ऊंची मौजें जो हैं उसे अपने नीचे दबा रही हैं, ऐसी कश्ती के बारे में कहते हैं अर्जा इधर खिदास से मैंने गज़बान मुलतहीब, इसके बारे में ज़्यादा उम्मीद है कि शायद ये कश्ती बच जाए उस आदमी के मुकाबले में कि जो गुस्से के हालत में शोला जन हुआ हुआ है, इसी का आग सी कैफियत होती है गुस्से की हालत में। अब ये आदमी हराम से बच जाए इसका बहुत कम चांस होता है, इस कश्ती के फिर भी चांस है कि वो बच सके। वक़्त वरद अब हिज़म शदीद फिर अखबार, और रिवायत में यकीनन गुस्से के हवाले से बहुत ज़्यादा मज़म्मत वारिद हुई है। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अलग़ज़ब युफ़सिदुल ईमान कमा युफ़सिदुल ख़ल्लु अल असल, कि गुस्सा ईमान को उसी तरह से बिगाड़ देता है जैसे सिरका शहद को बिगाड़ देता है, कि अगर शहद के अंदर सिरका डाल दिया जाए तो शहद ख़राब हो जाएगा, इस तरह से अगर मोमिन है और उसको गुस्सा आ जाए तो उसका ईमान ख़राब हो जाता है और उसकी गुस्से की हालत के अंदर सारी हरकत ऐसे आदमी जैसी होती है कि गोया वो मोमिन है ही नहीं। वक़ार अल बाकिर अलैहिस्सलाम कि इन हाज़र ग़ज़बा जुमरतुन मिन शैतान तू क़ैदो फ़ी क़ल्बि इब्ने आदम, कि यह गुस्सा जो है वो एक अंगारा है जो शैतान की जानिब से औलाद आदम के दिल में डाल दिया जाता है, कि जब गुस्से की कैफियत तारी होती है तो वो एक अंगारा है जो दिल के अंदर शैतान ने डाल दिया है। वह इन अहदकुम इज़ा ग़ज़बा अहमरत ऐना हो व इन फहत औदाजो हो, इसी वजह से तुम लोग देखोगे कि जब तुम में से किसी को गुस्सा आता है तो तुम्हारी आँख जो है वो सुर्ख हो जाती हैं और गर्दन के रगे जो है फूलना शुरू हो जाती हैं। वह दखल शैतान उफी है और शैतान उस मौके पे इंसान के अंदर दाखिल हो जाता है, तो शैतान दाखिल होने के बाद गुस्से के हालत में इंसान से जो करवाना चाहे वो करवा सकता है। तो अब इस कैफियत में आने के बाद अगर कोई बचना चाहे तो क्या करें, कि फ़ैज़ा खाफ़ अहदुकुम ज़ालिकुम नफ्स ही, कि जब तुम में से किसी को भी अपनी ज़ात के हवाले से ये खौफ पैदा हो कि ये कैफियत जो है वो पैदा होने वाली है, तो फल यज़म अर्ज़, तो वो अगर खड़ा हुआ है तो बैठ जाए, बैठा हुआ है तो लेट जाए, ज़मीन से अपने आप को मुतसर करे कि फ़इन्ना रिज़्ज़ शैतान युज़हिबु अन्हु इंदा ज़ालिक, कि कोई भी ऐसा काम करेगा कि जो शैतान के लिए रिज़्ज़ का सबब बने वो शैतान को उससे दूर कर देगा। कि आग के शोले का काम होता है बुलंद होना, उस बुलंदी की कैफियत के मुकाबले उल्टी कैफियत में हो जाएगा तो शैतान अपने इरादे में नाकाम होगा। वक़ार सादिक अलैहिस्सलाम के छठे इमाम अलैहिस्सलाम अपने पितर बुजुर्गवार के हवाले से एक हदीस बयान कर रहे हैं कि कान अभी यकूल के मेरे वालिद बुजुर्गवार फरमाया करते थे कि अय्यो शैन अशद बिन गज़ब, कि गुस्से से बढ़ के कौन सी बुरी चीज़ है, सवालिया जुमला है कि अय्यो शैन अशद बिन गज़ब, कि गुस्से से बढ़ के कौन सी चीज़ है,
कि इन रजुला यक्ज़िबु फयक्तुरु नफ्सज़ती हर्रमल्लाहु व यक्ज़िफुर मुहसना, कि जब इंसान गुस्से की हालत में होता है तो उस आदमी को भी कत्ल कर देता है कि जिसको कत्ल करना अल्लाह ने हराम किया हुआ है, और पाक दामन पे इल्ज़ाम भी लगाता है। तो गुस्से की हालत में इंसान से ये सारे गुनाह सज़र हो जाते हैं। तो गुस्सा बजाते खुद गुस्सा अपने अब काम पर हराम है और बात है, फिर ये हराम और बहुत सारे हराम काम करवाने का सबब बनता है। वक़ार अलैहिस्सलाम, इन रजुल यक्ज़िबा फमा यर्ज़ा अबदन हत्ता यदखुलन नार, कि इंसान जब गुस्सा करता है तो वो कभी भी जो है वो राज़ी नहीं होता यहाँ तक कि वो आग में दाखिल हो जाए। आग में दाखिल होने के बाद ही उसे सुकून होता है। क्या मुराद है कि जब गुस्से की कैफियत हद से तजावुज़ कर जाए तो इंसान वो काम किए बगैर खामोश नहीं होता है कि जो काम सबब बनता है उसे आग में मुब्तला करने का। कि गुस्से वाले आदमी का गुस्सा उस वक्त ठंडा होता है जब वो इंतकाम ले ले, उसके जहन में जो बात आई है वो कर गुजरे, उसके बगैर उसका गुस्सा काबू में नहीं आता है। वक़ार सादिक अलैहिस्सलाम, तीन हदीस इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के एक साथ पेश कर रहे हैं कि अल गज़ब वो मिफ्ताह कुल शर्रिन, कि गज़ब जो है वो हर बुराई की चाबी है। कि अगर आप किसी से के मुंह से गाली निकलवाना चाहते हैं तो उसे गुस्सा दिला दें। अगर आप चाहते हैं कि कोई किसी को मारे आप गुस्सा दिला दें उसको। आप चाहते हैं कि वो किसी की गीबत करें उसे गुस्सा दिला दें किसी के बारे में। कि गुस्सा जो है वो हर गुनाह की चाबी है। कि इंसान को गुस्से में ला के फिर उससे जो काम करवाना चाहे वो करवाया जा सकता है। वक़ार अलैहिस्सलाम, अल-ग़ज़ब वो मुमहिकतुन लिक़ल्ब अल-हकीम, कि गुस्सा जो है समझदार आदमी के दिल को हराक कर देने वाला है। कि समझदार आदमी का दिल बिल्कुल सीधी तरीके से चल रहा होता है समझदारी के साथ, मगर गुस्सा आने के बाद इसका कल्ब जो है वो हराक हो जाता है। जी जी, गुस्सा करना हराम हुई तो बात चल रही है। फिर ये जो इस्लाम में जितनी भी जंगी है मतलब आई है तो वो कुफार को बगैर गुस्से को तो कत्ल नहीं किया होगा, तो मतलब जितने भी मुसलमानों ने जंग की या मौलाने ने या मासूमीन अलैहिस्सलाम ने जितने भी जंगी की तो वो बगैर गुस्से के तो नहीं की होगी। गुस्से के बगैर की, समझदारी के साथ की, गुस्से में नहीं की। तो आपके सामने जंगे खंदक का वाकया है कि जब उस मलऊन ने मौला के चेहरे पे थूक फेंका तो मौला ने क्या किया, छोड़ दिया, उसके बाद कत्ल किया। अरे गुस्से के हाथ में किया तो उसे कर देते। गुस्से के हाथ में थोड़ी की, समझदारी के साथ कि हाँ वाकई ये शख्स इस काबिल है, दुश्मन खुदा है, इसको कत्ल करना, इस एतबार से कत्ल किया। जितने भी इस समय जंगे हुई गुस्से के बगैर समझदारी के साथ, गुस्से के हालत में नहीं किया। जी गुस्से का नफ्स से ताल्लुक है, तो फिर मौला ने ये खरीदारी वाली वो बात नहीं जो अशिया की खरीदारी के बारे से बात होती है। जी जो भी करेगा जी जी मर्जी खुदा से करेगा, तो वही तो बात हो रही कि जहाँ पे मोमिन को गुस्सा आना चाहिए वहाँ गुस्सा आना चाहिए। तो अगर एक शख्स के ऊपर कोई थूक फेंके तो अगर गैरतमंद आदमी है तो उसको गुस्सा आएगा, अगर नहीं आता इसका तो बेगैरत हैं। तो गैरतमंद बनने के लिए गुस्सा आना चाहिए। अच्छा इस पर रेक करना, वो देखिए शरीयत क्या हुक्म देती है। तो जहाँ पर गुस्सा आना चाहिए वो गुस्सा आना, यही जो है वो बिल्कुल रज़ाए खुदा के मुताबिक है। गुस्सा उस वहाँ पर ना आए तो गलत होगा। तो इसमें गुस्सा आना कोई बुरी बात नहीं थी, मगर उसके बाद मौला ने हट के बता दिया कि इस गुस्से की वजह से उसको नहीं मार रहे बल्कि हुक्म खुदा की वजह से उसको मार रहे। हुक्म खुदा ना होता उसको कत्ल नहीं किया जाता। तो जंगों में जो कतार होता है वो पूरी समझदारी के बाद, यानी इस्लामी जंगें वो भी शरीयत के हुक्म के मुताबिक जो जंगें होती थी, अल्लाह के रसूल के हुक्म के मुताबिक, अइमा के हुक्म के मुताबिक। बाकी वो जंगें जो मसलन जो है बाज़ ग्रोह जो निकल पड़ के करते हैं वो तो जाहिर बात है कि उसमें गुस्सा भी होता है और दीन के खिलाफ और बहुत सारी चीज़ें भी होती हैं। जो हुक्म खुदा के मुताबिक जंग होती है
उसमें गुस्सा शामिल नहीं होता, समझदारी के साथ जंग होती है। और गुस्से के हालत में कुफार को नहीं मार रहे होते, समझ के मार रहे होते कि ये जो है दुश्मन खुदा है, इसको मारना चाहिए। जी गुस्सा नहीं, ये भी नहीं, ये नहीं काम नहीं, रिएक्ट करना होगा, वो रिएक्ट करना होगा कि जिसकी शरीयत याद देती है। शरीयत कहे कि यहाँ पे कुछ नहीं कहना है, खामोश रहना है तो खामोश रहना है। शरीयत कहे कि नहीं यहाँ पे थोड़ा सा नाराज़गी दिखानी है तो थोड़ी सी नाराज़गी दिखाएंगे। शरीयत कहे नहीं ज़्यादा नाराज़गी दिखाने, ज़्यादा दिखाएंगे। यानी ऐसा नहीं कि बिल्कुल जो है वो गुस्से के बाद इंसान कोई रिएक्ट ही ना करे, रिएक्ट करना है मगर हुदूद में रहकर, शरीयत की हद से तजावुज़ नहीं करना है उसको। हाँ तो गुस्सा, हाँ तो ये जायज़ ही हुआ ना गुस्सा। तो ये मजम्मत, ये बहस शुरू हुई तो उसी वक्त हमने वजाहत की ना कि ये उस गुस्से की मजम्मत हो रही है, ये इफ़रात के मकाम पे चला जाए, जो मकाम वसत पे है कि जिसकी शरीयत ने इजाज़त दी है उसमें तो कोई हरज नहीं है। जो इफ़रात के मकाम पे चाहिए उसकी मजम्मत है सारी, कि जहाँ इंसान हद से तजावज़ कर जाए, शरीयत के दायरे से निकल जाए। जी हाँ, इसी के गुस्सा, जब भी जब जब गुस्सा इस्तेमाल किया है तो उसको लोग जो है उसी से वही मुराद लेते हैं कि जिसमें और बहुत सारे गुनाह होते हैं कि जिसमें गुस्सा करके इंसान किसी को मारने लगता है, गालियाँ बोलने लगता है, तो इस वजह से गुस्सा डायरेक्ट कहा जाता है। हाँ वही इफ़रात वाला गुस्सा है, यानी मकाम वसत वाला गुस्सा नहीं है। एतदाल वाला गुस्सा उसको तो अच्छा माना गया है, वो तो जो है वो फितरी गुस्सा है और वो होना भी चाहिए। इसी हवाले से और हदीस के मन लम यमलिक ग़ज़बहु लम यमलिक अक्लहु, कि जो शख्स अपने गुस्से पे काबू नहीं कर सकता वो या उसकी अक्ल भी उसके काबू में नहीं है। अगर उसकी अक्ल उसके काबू में होती तो फिर जो है वो गुस्सा नहीं करता। तो अगर इंसान देखता है कि देखने से मुराद दूसरों को नहीं देखना, अपने को ही देखना है, कि इंसान देखे कि अगर मेरा गुस्सा काबू में नहीं है, इसका मतलब क्या है कि मेरी अक्ल काबू में नहीं है, और अक्ल काबू में नहीं हो तो फिर इंसान हर बुरा काम कर गुजरता है। जब अक्ल काबू में हो तो हर गुनाह से इंसान बच पाता है। सुम्मा मिम्मा यलज़िमुल ग़ज़ब मिन आसारी मुहज़िकति ज़मीमा वल अग़राज़ मुज़िरति कबीहा इंतिज़ाकु ज़ेसान। अब वो बुराइयाँ बयान करेंगे जो गुस्से के हालत में इंसान से हो जाती है, जिसमें से एक बुराई क्या है कि इंतिज़ाकु ज़ेसान बिशतम व सब्बे, कि इंसान जो है वो गुस्से के हालत में गालियाँ बकने लगता है, बुरा बुरा कहने लगता है, वो ये पहली निशानी होती है आमतौर पर जब गुस्से में आता है तो। और बता वही गुस्से से मुराद इफ़रात वाला गुस्सा है, ये हम बार बार वाजे कर रहे हैं, मुझसे के गुस्सा नहीं है, मगर चूँकि आम तौर पर लफ्ज़ गुस्सा इस्तेमाल होता है इफ़रात वाले की ही है। इसे कि अगर समझदार आदमी को गुस्सा आता है तो वो कभी गालियाँ नहीं बकता है। इसके बाद वह इजहार सुए बुराइयाँ ज़ाहिर करने लगता है, वह शमादत बिन मुसार, और जिसके ऊपर गुस्सा आया होता है अगर उसको कोई नुकसान होता है तो खुश होता है, जैसे कोई मार के भाग रहा है और फिर आगे जाके वो गिरा तो इसको गुस्सा आ रहा था, खुश हो रहा, अच्छा अच्छा हो गिरा, अच्छा हो उसको लग गया। तो गुस्से की हालत में इंसान दूसरे को जब नुकसान पहुंचता है तो उस पर खुश होता है। वह इफ्शाई असरार है, गुस्से की हालत में राजों को जाहिर करने लगता है, जिसको गुस्सा आया होता है अगर उसकी कुछ पोशीदा बातें किसी के पास हो तो गुस्से की हालत में बोलने लगता है, अच्छा वो ऐसा है ऐसा है ऐसा है, सारी बुराइयाँ जाहिर करने लगता है। वह हद कुर अस्तारे और पर्दों को चीरने लगता है, पर्दे फाड़ने लगता है। पर्दे फाड़ने से मतलब ये नहीं कि यह खिड़कियों के पर्दे लगे तो फाड़ने लगता है, मुराद है कि किसी की उयूब के वो पर्दा पड़ा हुआ था, या किसी की बातें जो है किसी और को या लोगों को मालूम नहीं थी, अब वो जो पर्दा फाड़ने लगता है ना, उन उयूब को लोगों के सामने जाहिर करने लगता है कि यह ऐसा है ऐसा ऐसा, जिसके वो गुस्सा होता है उसकी सारी बुराइयाँ लोगों को बयान करना शुरू कर देता है। वह सख्रियत व इस्तेज़ाए और उसकी मजाक उड़ाने लगता है, तोहीन आमेज जो है वो मजाक करता है उसकी। वह गैर इज़हार का मिन कभी ही करामी रसी यस्तहिया मिन उकलाओ, और इस तरह बहुत सारे ऐसे बुरे काम करने लगता है कि ओकला जिससे हया महसूस करता है, ओकला इसको पसंद नहीं करते, ऐसे काम इंसान गुस्से की हालत में करने लगता है। वह तोसबुर आज़ाए भी ज़र्ब व जर हैं, और फिर जो है वो
अपने आज़ा को पछाड़ने रखता है, अपने आप को मारने रखता है, या अपने आप को ज़ख्म पहुंचाने रखता है, या उंगलियां काटने रखता है, या जिस्म को काटने रखता है। मगर ये कौन करता है? जैसे हमने शुरू में बताया कि ये वो आदमी करता है कि जो गुस्सा आने के बाद पता है कि सामने और पर गलबा हासिल नहीं कर सकेगा, तो वो फिर जो है अपने आप को अजियत पहुँचाना शुरू कर देता है। वह तमजी के वो चीज़ों को बिखेरने रखता है, जैसे बच्चों के गुस्से में देखा होगा कि चीज़ों को सारी फैला देंगे उठा के, तो गुस्से में तमजीक करता है। वर कत दे, अरे बताइए, बड़ा ही करता है कि कत तक भी बात पहुंच जाती है गुस्से के हालत में, फिर कत करता है। वो तअल्लुम कल्ब बिल हक दे वर हसद दे, और देखता है कुछ नहीं कर पाता, तो फिर वो दिल के अंदर बुग्ज और अदावत को पैदा कर देता है जिस आदमी के ऊपर उसको गुस्सा आया होता है उसकी, कि हक दे हसद अदावत और बुग्ज। वह तगैर मिजाज है, और गुस्से वाले आदमी के साथ का जो मिजाज जो है वो तब्दील हो जाता है। एक दिन नीचे आ गए, मिम्मत तर्जिम हूँ निदामतो बाद जबा रही, और वो हरकतें करता है कि जब गुस्सा ख़त्म हो जाता है उसके वो नादिम होता है कि मैंने ऐसा ऐसा बोल दिया था, मैंने ये कहा था, मैंने ये कर दिया था, गुस्से की हालत में सारी ये कर गुजरता है। वह अदावत असदिकाए, दोस्तों से दुश्मनी करने रखता है। वह इस्तेज़ा अराज़र, और पस्त मजाक करने रखता है। वह शमातत आदाए, और ऐसी हरकतें करता है कि जिस वजह से दुश्मन जो है वो खुश हो, दुश्मनों के खुश होने वाली, और मिजाज इसका चेंज हो जाता है। वह तअल्लुम रूह है, वह सकमिन बदन है, और इसकी रूह जो है गमजदा हो जाती है और बदन बीमार हो जाता है गुस्से की हालत में। वह मकाफ़ात आजिर व उकूबत आजिर, नतीजा ये होता है कि बाद की चीज़ पहले हो जाती है और पहले की चीज़ जो है वो बाद में होती है। और इसकी कुछ और बुराइयाँ भी हैं कि जो इंशाल्लाह आगे आएगी। और उसके बाद फिर गुस्से का, गुस्से को ख़त्म करने का तरीका, गुस्से का इलाज क्या है, उसमें भी कुछ दिलचस्प बातें भी हैं और बाज़ रिवायात भी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुल मोईन। गुफ्तगु गज़ब के बारे से चल रही थी, और इस बात को बयान किया गया था कि गज़ब की रिवायात में बहुत शदीद मज़म्मत आई हुई है, और शरीयत मुकद्दसा ने गज़ब से दूर रहने की ताकीद की है। और गज़ब से मुराद वो गुस्सा कि जो अक्ल और शरीयत के मुताबिक ना हो, या गुस्से का वो इजहार कि जिसकी शरीयत इजाज़त ना देती हो, अक्ल जिसकी इजाज़त ना देती हो। अगर शरीयत और अक्ल के दायरे में गज़ब हो तो फिर वो कभी नहीं करार पाएगा। तो गुस्सा बज़ात खुद, क्योंकि जब भी लफ्ज़ गुस्सा इस्तेमाल होता है तो जहन में उसका माना जो आता है वो वही वाला आता है कि जो शरीयत के दायरे से बाहर वाला हो। इसी लफ्ज़ गुस्सा को मुतलक कभी कहा जाता है, वरना वो गुस्सा कि जो अपने महज़ मकाम पे हो और उसी हद तक हो गई जिस हद तक शरीयत ने इजाज़त दी है, तो फिर बज़ात खुद कभी नहीं है। मगर वो गुस्सा के जिसमें शरीयत से के दायरे से निकला जाए, शरीयत से तजावज़ किया जाए, वो काबिल मज़म्मत हैं। और फिर मुसन्निफ़ बाज़ लोगों की इस कौल की भी नफ़ी कर रहे हैं कि जो बाज़ लोग कहते हैं कि गुस्सा तो मर्दानगी की अलामत है, मर्द तो होता ही गुस्से वाला है, अगर गुस्सा नहीं आता तो फिर उसको मर्द कैसे कहा जाएगा। तो मुझे ऐसी कोई बात नहीं है, ना ये मर्द होने की अलामत है, बल्कि ये गुस्सा पागल होने की अलामत है कि इंसान को गुस्से पे काबू ना हो। इसे गुस्से वाला आदमी क्या करता है, चीज़ों को फेंकने लगता है, चीज़ों को फाड़ने लगता है, जानवरों को मारने लगता है, जानवरों से बातें करने लगता है, हद तक बेजान चीज़ों पे अपना गुस्सा उतार रहा होता है। तो ये सारी मर्दान की अलामत थोड़ी है, ये तो सब जो है वो पागलपने की अलामत है। इसलिए ये कहना कि गुस्सा जो है वो मर्दानगी की अलामत है, ये कौर सही नहीं है, बल्कि अल्लाह के रसूल ने वाज़ह तौर पर यह बात बयान कर दी है। सलावात पढ़ें मोहम्मद कि बहादुर और शुजा आदमी तो उसे कहते हैं कि जो अपने नफ्स पे इतना काबू रखता हो कि जब गुस्सा आए तो उसे रोक सके। अगर गुस्सा आने के बाद उसे रोक नहीं सकता तो बहादुरी नहीं है वो,
शुजा ही नहीं है। तो अगर कोई शुजा है तो ये मर्दानगी की अलामत है कि मर्द जो है शुजा होता है। और शुजा कौन होता है? जो अपने गुस्से को काबू कर सकता हो। तो मैं गुस्से को काबू नहीं कर सकता तो वो गोया शुजा ही नहीं है। अब ये गुस्सा जो एक सिफत के तौर पे इंसान में राशिक हो जाता है और बाज़ लोगों की आदत हो जाती है कि बात बात में गुस्सा आता है, कोई भी चीज़ उसके जहन में जो बनी हुई है उससे बरक्स नज़र आए, कोई भी चीज़ उसे नापसंद महसूस हो तो उसे गुस्सा आने लगता है। तो इस कैफियत से निकलने का तरीका क्या है, इसका इलाज क्या है, किस तरह से इंसान गुस्से को ख़त्म करे? तो गुस्सा बताते खुद गुस्सा कि जो मकाम वसत पे हो, वो तो पहले भी आ चुका है कि बुरा नहीं है। इससे ये कहना कि गुस्से को बिल्कुल ख़त्म कर देना अच्छी बात है तो वो भी मुनासिब नहीं है। जैसे बाज़ चीज़ें जो इंसान के जिस्म में इजाफा या कमी नुकसानदेह होती है उसको बिल्कुल ख़त्म नहीं किया जाता है। अगर कोई शुगर का मरीज़ है, इसका मतलब ये नहीं कि अपने उसके जिस्म से शुगर को बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए, तो वो इसका इलाज नहीं है। बल्कि इलाज क्या होगा कि शुगर को काबू में रखा जाए। तो इसे गुस्से को बिल्कुल ख़त्म नहीं करना है। इसलिए अगर गुस्सा बिल्कुल ख़त्म हो गया तो क्या होगा कि इंसान बेगैरत बन जाएगा, गैरत ही ख़त्म हो जाएगी उसकी। तो गुस्से को बिल्कुल ख़त्म करना नहीं है, बल्कि गुस्से को मकामे वसत पे लाना है, शरीयत के दायरे के अंदर लाना है। तो जो शरीयत के दायरे से बाहर निकल के गुस्सा आता है, ऐसी जगहों पर गुस्सा आता है कि जहाँ पर गुस्सा ना आना चाहिए, तो उसका हल क्या है? तो उसके लिए मुसन्निफ इलाज के तौर पे 13 तरीके बता रहे हैं कि 13 तरीकों से, अलबत्ता वो इबादत में आएंगे, वो ज़रूरी नहीं कि सारे तरीके आज ही के दर्श में आ जाए, कि 13 तरीकों को अगर इंसान फॉलो करेगा तो अपने आप को गुस्से से बचा सकेगा, और अगर गुस्से की सिफत रासिक हो गई है तो उसको वो ख़त्म कर सकता है। तो इनमें के तमाम तरीक़ों को एक एक करके पढ़ते हैं। देखिए एक बार सफ़ा नंबर 193 में 3रा पैराग्राफ जो है इसका, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुम्मा इलाजहु यतवक्कफु अला उमूरिन, फिर गुस्से का इलाज मौकूफ़ है चंद बातों के ऊपर, कि अगर इन बातों को अंजाम दिया तो इंसान के अंदर यह कबीह वाला गुस्सा कि जिसको नापसंद करा दिया गया वो ख़त्म हो सकता है। रुब्बमा हसरा बे बाज़िहा, कि ये चीज़ जो है बाज़ इन चीज़ों से हासिल हो सकती है, उसमें सबसे पहले क्या है, अल अव्वल इज़ारत असबाब ही मुहिजते रहू, कि उन असबाब को ख़त्म करना कि जो गुस्से को पैदा करने का सबब बनते हैं, कि जिसकी वजह से इंसान को गुस्सा आता है, अगर सबब दूर हो जाएगा तो खुद ब खुद ही उसका मुसबब यानी गुस्सा भी ख़त्म हो जाएगा। अब गौर करके इंसान को गुस्सा किस वजह से आता है, उस सबब को तलाश करे, और सबब अगर उसे मिल जाए तो उस सबब को ख़त्म करेगा तो गुस्सा जो है खुद बहुत ख़त्म हो जाएगा। वो सबब क्या क्या हो सकता है, कहते इस इलाज कुल इज़्ज़तिन बेहस्म मादतिहा, कि हर बीमारी का इलाज क्या है कि उसके मादे को जड़ से ख़त्म कर दिया जाए। अगर मादा जड़ से ख़त्म हो जाएगा तो बीमारी भी ख़त्म हो जाएगी। तो गुस्सा पैदा होता है किस वजह से, वो सबब को ख़त्म कर दिया जाए। वही या और वो सबब क्या क्या है, एक तो अल उजूब, उजूब की कैफियत, अगर ये पैदा होती इसकी वजह से गुस्सा आता है। उजूब क्या है कि इंसान अंदर ही अंदर अपने आप को दूसरों से बड़ा समझ रहा होता है, बाहर मुमकिन अपने आप को मुनकसर जाहिर करें, लोगों के सामने आजीजी से पेश आए, लोग कहें मैं तो हकीर आदमी हूँ, बल्कि अहकर आदमी हूँ, लोगों के सामने ये कहें, मगर अंदर ही अंदर महसूस करें मैं तो सबसे बड़ा हूँ, सबसे ज़्यादा फजीलत वाला हूँ, सबसे बुज़ुर्ग हूँ, मैं आऊँ तो लोगों को उठ जाना चाहिए मेरे लिए, क्यों नहीं उठते हैं, ताज़ीम के खड़े हो जाना चाहिए सबको, मैं आऊँ तो मुझे सलाम करना चाहिए, सलाम क्यों नहीं करते। अंदर ही अंदर जो इंसान महसूस करे, ये वो चीज़ है कि जो आगे चल के सबब बनती है कि उसकी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं होता है तो उसे गुस्सा आता है। अब उसने अपने अंदर ही अंदर अपने को बड़ा समझा हुआ है तो देखता है कि वो आ रहा है और कोई ताज़ीम के खड़ा ही नहीं हो रहा है तो गुस्सा आता है कि सब नाहिद हैं, सब नासमझ है, किसी को मारिफत नहीं मेरी कि मैं आता हूँ तो मेरे ताज़ीम के लिए नहीं खड़े होते हैं, क्योंकि अंदर अपने आप को एक
बड़ा समझ रहा है, तो अपने आप को अगर उजूब से निकालेगा और इनके सारी जो बाहर जाहिर कर रहा है वो ये अंदर भी पैदा हो जाए कि वाकई अपने आप को मुनकर से समझने लगे, तो ये गुस्से का सबब ख़त्म हो जाएगा। फिर वो देख रहा है कि वो आ रहा है और किसी ने उसको जो है वो झुक के सलाम नहीं किया, कोई उसके ताज़ीम के खड़ा नहीं हुआ, तो उसको परवाह नहीं होगी, तो गुस्सा ही नहीं आएगा, इससे कि वो अपने आप की तो मुतवज्जे होगा कि वाकई मैं इसका ही अहद हूँ, मैं कोई बड़ा थोड़ी हूँ कि जो मेरे ये लोग मसल जो है वो मेरी ताज़ीम करे या मुझे सलाम करे। तो अंदर की कैफियत जो उजूब की है उसको ख़त्म करे तो गुस्सा जो है वो ख़त्म हो जाएगा। और बता उन अफराद के लिए जिनको गुस्सा आता है उजूब की वजह से। दूसरा सबब वर फख्र, हो फख्र की वजह से। ये फख्र का ताल्लुक भी उजूब से है, मगर ये फख्र में इंसान जाहिर भी करता है। जब इंसान कहता है कि मैं जो है वो समझ रहा है कि मैं बड़ा हूँ सबसे, तो वो कहता है समझ रहा है कि मेरी सीट सबसे अच्छी होनी चाहिए, मेरा टेबल सबसे बड़ा होना चाहिए, मेरा लिबास सबसे आला होना चाहिए, मेरे जूते सबसे ज़्यादा कीमती होने चाहिए, और फिर उसके ज़रिए से लोगों पे फ़ख्र करना कि देखें मेरे जैसे लिबास किसी के पास नहीं है, मेरे जैसे जूते किसी के पास नहीं है, मेरे पास जो चीज़ें हैं वो किसी के पास नहीं है। जैसे बाज़ लोग जो हैं कुछ चीज़ें जो ज़रूरत की नहीं होती उसको भी ख़रीदते क्यों, फ़ख्र करने के लिए, कि देखा कि पड़ोस के पास जो गाड़ी आ गई वो नए मॉडल की है तो उससे नए मॉडल की लेके आ जाएंगे कि हम पीछे ना रह गए किसी से, या रिश्तेदार के पास कोई गाड़ी है आ गए तो कहा कि अब तो हमें भी गाड़ी लेनी पड़ेगी, और उसके बाद जो है उससे अच्छे मॉडल की देते ही फ़ख्र होगा, वरना तो फ़ख्र नहीं हो सकेगा। तो ये फ़ख्र की ख्वाहिश हो जब वो पूरा नहीं होता तो गुस्सा आता है इंसान को, तो ये फ़ख्र अगर करना ख़त्म कर दे तो गुस्से का एक सबब और भी ख़त्म हो जाएगा। तो वजूब और दूसरा सबब है फ़ख्र जी। अभी पहली चीज़ में से पहली चीज़ में ये चंद चीज़ें हैं। तेरा जो इलाज के तरीके हैं उसमें पहला तरीका ये है कि सबब को ख़त्म किया जाए। सबब में ये चीज़ें हो सकती है कि जिसकी वजह से इंसान को गुस्सा आता है, वजूब की कैफियत। गाड़ी है उसको फख्र ना करे बस, ये तो आएगा ना दिल में कि चार लोग हैं जिनके पास गाड़ी नहीं है और मेरे पास गाड़ी है, ये तो हकीकत तो अपनी है ना। जी जी हो गया खुद ही फख्र सही है, मगर मतलब जैसे इंसान खुद के पास आँख होती है किसी नाबीना को देखता है तो फख्र करने लगता है कि देख मेरे पास आँख है नाबीना है, वो महसूस भी नहीं करता उसको, तो ठीक है अपना जो चीज़ें हैं वो हैं, इस वजह दूसरों फख्र ना करे, उसको हकीर ना समझे उसको। जी शुक्र का मकाम उस वक्त होगा ना कि वो दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करेगा, अगर वो नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है तो फख्र कहा जाएगा। अगर जो नेमत मिली उस पर खुदा का शुक्र कर रहा है, किसी नाबीना को देखा तो परवरदिगार आलम का शुक्र कर रहा है कि परवरदिगार मुझे आँख दी है, इसका वो फख्र नहीं कर रहा है, मगर वो नाबीना को हकीर करा दे रहा है कि देखिए पस्त है इसको आँख भी नहीं दी खुदा ने, इसको इस अहद नहीं समझा आँख देने का। यही चीज़ कैफियत गाड़ी में आ जाए कि उन्होंने गाड़ी देखे उसको परवरदिगार ने जो है वो साइकिल से नवाजा है, तंजिया तो मसन का है। तो अब ये कि ये फख्र ये वाली कैफियत आधा से आधा चीज़ हो मगर इंसान के कल्ब में इनके सारी हो और परवरदिगार का शुक्र करता रहे और इस चीज़ की वजह से किसी को हल्का ना समझे कि उसके बाद वो चीज़ नहीं है तो मैं बड़ा हो गया या छोटा हो गया। इसमें ज़रूरी नहीं कि गाड़ी वाला और मोटरसाइकिल वाला साइकिल वाले को हल्का ना समझे और साइकिल वाला पैदल वाले को ना समझे कि भाई इसके बाद तो साइकिल भी नहीं है, और पैदल वाले लंगड़े को हल्का ना समझे कि मैं तो सीधा चल पाता हूँ वो तो सीधा ही नहीं चल पाता है, और इस तरह से अगर कोई एक पांव से लंगड़ा है तो दो पांव से जो लंगड़ा है उसको सब में परवरदिगार ने जो कैफियत दी है उसके वो शुक्र करे तो फख्र नहीं कहा जाएगा। फख्र वहाँ के दूसरों को अपने से पस्त वाले को हल्का समझना, वहाँ फख्र की बात आती है, और फख्र की वजह से वो जब भी देखता है कि मेरा फख्र पूरा नहीं हो पा रहा है तो गुस्सा आएगा। उसने सोचा होता है कि आज जो है वो नया लिबास पहन के जाऊंगा सब पे फख्र करूंगा, सुबह निकला तो देखा कि इस्त्री नहीं हुए हैं, अब वो गुस्सा आएगा घर पे। और उन लोगों पर गुस्सा आता है कि इनके लिए वाजिब ही नहीं इस्त्री करना, खुद नए कपड़े पहनने या अच्छे पहने खुद इस्त्री करे, मगर ठीक है वो तो ऐसा नहीं कि दूसरे लोग करके दे देते हैं, भाइयों को बहने कर देती या शोहर को बीवियाँ करके देती हैं, उसके फिर गुस्सा आता है, उसके फिर जो वो लड़ाई झगड़े शुरू होते हैं।
तो वजह क्या बनी हुई? फ़ख्र। तो अगर फ़ख्र ख़त्म हो जाएगा तो गुस्सा भी ख़त्म हो जाएगा। तीसरा सबब क्या है? वर किब्र। ये इससे बड़ी चीज़ है, वजूब फिर फ़ख्र फिर किब्र। किब्र में जो है वो फ़ख्र में फिर भी वो अकड़ नहीं रहा होता है, किब्र में अकड़पन भी आ जाता है, तकब्बुर की कैफियत आ जाती है। वो समझता है मेरे जैसा तो कोई है ही नहीं, पहले तो अंदर से समझ आता, अब तो इजहार भी कर रहा होता है, जाहिर अपनी इल्म की फजीलतें बताता है कि मैं तो मुश्किल इबादतों को हद कर देता हूँ, कोई भी नहीं कर पाता, मैं तो आलीशान मस्जिद पढ़ता हूँ, कोई नहीं पढ़ पाता है, अब तो मसलन जो है वो बड़े मौलाना कहाँ रहे, मेरे जैसे एक दो रह गए मसलन। तो इस किस्म की बातें जो कही जाती है, किब्र का इजहार कि अपने आप को जाहिर करना कि मैं बड़ा हूँ। नहीं, फ़र्क है ना, ये इससे बड़ा दर्जा है। फ़ख्र मकर जो है वो अशिया की हद तक होता है आमतौर पे, मगर किब्र में जो है ज़्यादा सामने वाले को हकीर करा देना होता है, अशिया के अलावा भी इल्म है, दूसरी फजीलतें हैं जिनका तक अशिया से नहीं होता है, उसमें भी इंसान जो है वो किब्र का शिकार होता है। फिर फ़ख्र करने वाला आमतौर पर वो आदमी होता है कि जिसमें वाकई ऐसी चीज़ें होती है कि जिसके वजह से फ़ख्र कर रहा होता है। किब्र तो एक गरीब आदमी गुरूर वाला हो सकता है, मगरूर हो सकता है, कुछ भी नहीं फिर भी मगरूर होता है, अकड़ के चल रहा होता है। तो जी कभी कभी ये अच्छा माना गया है कि गरीब आदमी है, अपने आप को बेनियाज समझे, अगर वो किसी के बाहर में नहीं। बेनियाजी अलग चीज़ है और किब्र अलग चीज़ है। बेनियाजी का मतलब है कि इंसान अपने आप को किसी का मोहताज ना बनाए, वो अच्छी सिफत है, इसका मतलब ये नहीं कि अकड़ के चले और दूसरों को अपने से हकीर करार दे। दूसरे से ना मांगना अलग चीज़ है, दूसरे को अपने से हकीर समझना अलग बात है। गरीब के लिए तो अच्छा है। नहीं, गरीब अगर अमीर से नहीं मांगता है तो इसका मतलब अपने आप को बेनियाज कर रहा है। इसका मतलब ये नहीं वो अमीर को समझ के मेरे से हकीर है, इस काबिल नहीं कि इससे मांगूँ मैं, ये नहीं समझ रहा होता है वो। तो अगर वो ये समझे तो इसका मतलब गुरूर है उसको, ये नहीं समझ रहा होता है। तो जी हाँ, तो वो फ़ख्र वाली कैफियत हो जाएगी, ये भी फ़ख्र हो जाएगी। इनके सारी हो कि परवरदिगार ने मुझे नेमत दी और परवरदिगार औरों को भी इस नेमत से नवाजे, ख्वाहिश ये भी हो साथ में। जी लेकिन फकीर या गरीब इंसान को तो ये बात जहन में होनी चाहिए ना कि ये अमीर इस काबिल नहीं है कि मैं इससे मांगूं। जी जी नहीं, ये किब्र में नहीं होगा, ये इस एतबार से कि वो इसको पस्त करार दे, अपने आप को उसे बड़ा समझे और उसको पस्त करार दे, तब किब्र की बात आएगी। अगर उसके जहन में ये तसव्वुर है कि मैं जो है फ़कत परवर के आलम की ज़ात से ही मुतसर हूँ या उनके बरगज़ीदा बंदों से मुतसर हूँ, इस वजह से लोगों से रुजू ना करते तो अच्छी सिफत है, मगर लोगों को पस्त समझे कि मतलब कोई इबार समझ में भी नहीं आ रही, सीनियर तालीम से पूछना है क्या, नहीं इससे क्या पूछे, जहाँ पे किब्र आ जाता है कि नहीं इससे नहीं पूछना है। हत्या के बाद औकात तो सीनियर में तो कम आता है, अगर जूनियर से पूछना पड़ जाए या किसी क्लास को उमूमी क्लास से और देने के लिए ऐसे तालीम को दी है जो क्लास वाइज जो है वो थोड़ा पीछे की तरफ है, तो बाद जो है सीनियर बैठे हुए शर्माते हैं कि हम कैसे बैठे इस क्लास में, किसका देने वाला हमसे जूनियर हैं। जबकि असल में यार ये कि देखना हमें ये होता है कि जिस मकसद के उसको बिठाया गया है उसका वाहिर है या नहीं है, वरना हर जगह पे ज़रूरी नहीं कि हमसे अफजल ही बैठे हुए हो। हम जो सफ़र कर रहे होते हैं तो बस पे चढ़ते हो ये नहीं देखते कि वो बस के ड्राइवर को जो है वो फिकी मसाले आते नहीं आते, उससे दाढ़ी रखी नहीं रखी, हम ये देखना चाहते उसका ड्राइविंग आती नहीं आती। अगर थोड़ा चढ़े हो पता चले कि वो गाड़ी ऐसी चला रहे कि बेढंग की है, तो फिर हम फकत इस वजह से नहीं बैठते कि भैया बंदा तो मुत्तकी परहेजगार लग रहा है, हम बस से उतर जाते कहा नहीं वो बड़े मुत्तकी परहेजगार रहा, इसको गाड़ी चलाना नहीं आती। तो जिस काम में वास्ता पड़ता है उसमें देखे कि वो बंदा उस काम का अहल है या नहीं है, तो उसको हकीर करा दे कि हम जो है अपने आप को बड़ा जाहिर नहीं कर सकते। जी या ऑफिस का बॉस सबसे अच्छे से मिल रहा है, वो अपने आप को बड़ा समझते हुए सलाम कर रहा है, या आम कई रास्ते में तो पहचानते भी ना होते, वो कभी सलाम नहीं करता, या ऐसे आम रास्ते में होते
तो लड़ते उससे, सोचा फिर ये वो नहीं हो गया झुक के सलाम करने का, कोई क्या फायदा थे? वो तो एहतराम हुआ ना, एहतराम में कोई हरज नहीं है। वो सही है, मगर उसके जहन में क्या है? वो फकत उसके मनसब को देख रहा है, या वो देख रहा है कि नहीं इल्मी एतबार से मुझसे बढ़कर है, या ये देख रहा है कि तकवा के एतबार से मुझसे बढ़कर है? अगर मियारत ये वाला है तो कोई हरज नहीं है। मियार ये कि नहीं इसके पास पैसा मुझसे ज़्यादा है, या इसने लिबास मुझसे आला पहना हुआ है, या इसमें गाड़ी मुझसे बड़ी है, इस वजह से झुक के मिल रहा है। तो नीयत देखनी पड़ेगी, नीयत क्या है उसकी? उसके इल्म की वजह से, तकवा की वजह से, उसकी परहेजगारी की वजह से एहतराम करे बहुत अच्छी चीज़ है, मगर ये ज़ाहिरी चीज़ें दुनिया की उसकी वजह से एहतराम करे तो गलत हो जाएगा। देखना पड़ेगा क्यों करे। उम्र में अगर बड़ा है ये भी एक फजीलत है, अगर उम्र में बड़ा है तो ये भी वजह बनती है कि एहतराम करे, तो भी हरज नहीं है। मगर फ़कत उनके माल दौलत शोहरत मनसब उसको देख के एहतराम करे तो भी गलत हो जाएगा। जी जहद देखी जाएगी, जिस काम के लिए बिठाया गया है। मसलन एक आदमी मुमकिन है सीनियर हो ग्रामर के एतबार से कि सरफ़ ना हो बहुत अच्छी आती है, मगर फिक के एतबार से मुमकिन है वो सीनियर ना हो, फिक के एतबार से मुमकिन दूसरा मसलन ज़्यादा सलाहियत रखता हो। तो अगर उसको फिक के एतबार से जो सीनियर है उसके सामने बिठाया गया है तो कोई हरज नहीं है। वो इसी को बिठाया जाएगा वहाँ उसके सामने, जब वो ग्रामर के एतबार से मसला होगा तो ग्रामर सीख लेंगे। नहीं सिर्फ जो है वो फिर फिक की सराइत भी नहीं देखी जाती। अगर दोनों फिक के एतबार से अच्छे हैं मसलन माने जाएंगे तो फिर देखना जाए देखा जाए क्लास देने की सराइत किस में ज़्यादा है, तो वो एक और आमिल का इजाफा होगा। तो उसमें देखा जाए फला में ज़्यादा है सलाहियत तो फिर वो तरजीह रखेगा। तो मुरज्जहात होते हैं जिसकी वजह से ही किसी न किसी को तरजीह दी जाती है। जब आमतौर पर किताबें भी रखते हैं तो किसी एक किताब को दूसरी किताब के वो दूसरी को तीसरी के ऊपर रखते हैं, तो जो ऊपर वाली किताब है उसको ऊपर रखने की कोई वजह होती है। जब इंसान सेटिंग करता है तो देखता है कि ये इसको मेरे मुझे बार बार ज़रूरत पड़ती है, अगर नीचे होगी तो निकालने में प्रॉब्लम होगा। जिसको नीचे रखा होता है ये तो कभी कभार ज़रूरत पड़ती है तो इसको मैंने नीचे रखी है। तो किताबों में जो ऊपर रखा है तो उसकी वजह क्या है कि उसकी इस्तेमाल उसकी ज़रूरत। तो आम तो इसके जो मुरज्जहात हो तो फिर नाइंसाफी वगैरह नहीं कही जाएगी। और फिर भी अगर कोई महसूस करता है और एहतियात करना है तो एहतियात भी कर सकता है, इसमें कोई लाजमी चीज़ तो नहीं होती है। खैर तो तीसरी चीज़ किब्र यानी उजुब फ़ख्र किब्र। और इसके बाद जो है वो चंद चीज़ें और हैं कि जिसमें ज़्यादा वजाहत की ज़रूरत है, वो दो तीन चीज़ छोड़ देते हैं। उसके बाद जो आसान है उसको पहले दे देते ताकि आज के तक कुछ चीज़ें ज़्यादा हो जाए। अर मरा दिखावे की ख्वाहिश, दिखावे की ख्वाहिश जो है वो कल्ब में हो तो इसकी वजह से गुस्सा आता है। तो दिखावे का गुस्से से क्या ताल्लुक है? इंसान ने बाद बार दिखाने के बहुत सारी जगह बंदोबस्त किया होता है और बाद बार फिर जो है मौका होता है कि दिखाने का जो है वो मौका ही ना मिला तो उसे गुस्सा आता है। मतलब इंसान ने जो है अपने घर में बंदोबस्त किया, बेहतरीन चीज़ें ला के रखी और फिर कुछ लोगों को दावत के लिए बुलाया और हदफ वो फ़कत ये था कि बस दिखाना है सबको मेरे पास ये चीज़ें हैं, और रात की दावत के लिए बुलाया, जैसे दावत का वक्त आया लाइट चली गई, अब वो अंधेरे में सबको खाना खिलाया, अब वो दिखाने की जो ख्वाहिश थी वो पूरी नहीं हुई। उसका नतीजा क्या हुआ कि गुस्सा आने लगा। इसी तरह से इंसान जो है वो बेहतरीन लिबास पहन के जा रहे दिखाने की गरज से, और जिसको दिखाना था उससे मुलाकात ही नहीं हुई, और इंसान को गुस्सा आता है, मुंह से जो आता है वो बोलने लगता है, वो बंदा ऐसा है और वक्त पे मुलाकात का बोल के भी नहीं मिलता है वगैरह। असल में मसला वो नहीं था, मसला है कि मैं ये सारा बंदोबस्त करके गया था वो पूरा नहीं हुआ जिस मकसद के लिए मैंने ये सारी आरास्तगी की थी। तो ये सबब भी होता है कि जिसकी वजह से इंसान को गुस्सा आता है। इसके बाद है मिजा और इस्तेज़ा, कि जब इंसान किसी की मजाक उड़ाता है तो मजाक उड़ाने में जब सामने वाले की मजाक बर्दाश्त नहीं होती सामने वाले, फिर वो क्या करता है कोई टेढ़ी बात बोल देता है
वो इसको भारी पड़ती है और फिर इसको गुस्सा शुरू हो जाता है। तो आगा इसने मजाक क्या किया था, तो मजाक शुरू करने से पहले देखना पड़ता है कि सामने वाला जो मजाक करेगा तो बर्दाश्त भी होगी नहीं होगी। अगर पता है कि मैं उसको बोलूंगा और फिर उससे जो बुरा मुझसे बर्दाश्त नहीं होगी तो मजाक शुरू ही ना करें, वो सबब ही ईजाद ना करके जिसकी वजह से बाद में उसे गुस्सा आना है। वह ताईर जी अच्छा मजाक करे क्यों, मजाक फजूल जी मजाक करे, मजाक तो एक फजूल चीज है। मजाक जो है वो एक हद के अंदर हो तो कोई हरज नहीं है, उसके अंदर इंसान का जहन फ्रेश होता है मजाक करने से, मगर वो लिमिट के अंदर हो तो इसके अंदर किसी मोमिन की तोहिन शामिल ना हो तो कोई हरज नहीं है। वो 24 घंटे किताब नहीं पढ़ सकता हूँ, बीच में कुछ जमात ऐसे होने चाहिए जैसे दर्स के अंदर भी आप आधा घंटा देखते हैं कि मुस्तद आधा घंटा खुश बातें करे तो मुश्किल हो जाता है, बाज़ को उनकी नींद भी आने लगे तो वो चीज़, मगर ऐसी जो हुदूद के अंदर हो, हुदूद से तजावज ना करे तो मजाक में कोई हरज नहीं है। अब इसमें मज़ीद बातें हैं, ये फहरिस्त तो आज पूरी नहीं हुई, तो पहला तरीका इलाज चल रहा है जिसमें असबाब को ख़त्म करना है। असबाब में क्या क्या चीज़ें हो सकती है, उसमें 4 से 5 चीज़ें आ गई, कल इसी फहरिस्त को वापस दे देंगे और फिर दूसरे असबाब जैसे हमने आज किया कि और दूसरे तरीके के 13 के करीब तरीके बताए मुसनफ़ ने कि जिसकी वजह से अगर गुस्से की किसी को आदत पड़ गई है बेमहल गुस्सा करने की, जहाँ पर गुस्सा न करना चाहिए वहाँ करने की, तो वो ख़त्म हो सकती है। सर्वात पड़े महमूद।